सभी को ओम। आज चलिए हम आप सभी को गिलोय का काढ़ा बना के दिखाते हैं, उसमें क्या क्या लाभ है और क्या क्या फ़ायदा है। तो चलिए हम गिलोय का काढ़ा बना के आपको आज दिखाएंगे। देखिए तो गिलोय लिए हुए हैं, छोटा छोटा टुकड़ा काट लिए हैं गिलोय को, और 10-12 पत्ते तुलसी का लिए हैं, 4 लौंग और थोड़ा सा दालचीनी। ये काढ़ा पीने से हमारे शरीर को बहुत ही लाभ है। पहला लाभ है कि जो हमारा पेट दर्द करता है, हल्का हल्का मीठा मीठा, वो भी ठीक करता है और पेट को साफ रखता है। सर्दी खांसी जो हमारा अधिक समय से हो रहा है, हमेशा होता है, उसके लिए ये रामबाण दवा है। ये बहुत ही लाभकारी दवा है। जिसको सर्दी खांसी हमेशा होते रहता है, कफ होते रहता है, उसको भी दूर करता है। ये आयुर्वेदिक दवा बहुत ही अच्छा है, जो शरीर को इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है। अब देख रहे हैं, अब 1 गिलास हम पानी डाल दिए। इसको तब तक खौलाएंगे जब तक ये आधा गिलास ना हो जाए। ये अच्छे तरह से हम खौलाएंगे इसको, लगभग 10 से 15 मिनट 20 मिनट तक हम इसको रखेंगे, खौलाएंगे धीरे धीरे, हल्का ताव में खौलाएंगे। अब देख रहे हैं, इसको इस प्रकार से पीस के डाल दिए उसमें। इसी प्रकार से आप बनाएं और इसको सवेरे खाली पेट पीने से बहुत ही लाभ है। अब देख रहे हैं हमारा काढ़ा हो गया है। देखिए 1 गिलास पानी था जिसमें से आधा गिलास हो गया। देखिए किस प्रकार से इसको हम बनाए हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा है। इसमें आप कड़वा लगेगा तो मधु मिला के पी सकते हैं, या तो फिर गुड़ भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा गुड़ या थोड़ा सा मधु डाल के पीजिए, कसापन और तीतापन आपको कम लगेगा। हमेशा सेवन करें सवेरे इसे, और अपना शरीर को स्वस्थ